खांसी दूर करने के लिए काकड़ा सिंगी। मैं फिर दोहरा रहा हूँ, काकड़ा सिंगी, पोस्त, हलहलिया, अदरक का रस हम वज़न ले लें बक़द्रे ज़रूरत। तरकीब व तैयारी। पहली 2 दवाओं का बारीक सफ़ू बना लें और अदरक के रस के साथ चने के बराबर गोलियां बना लें। तरकीबें इस्तेमाल। दिन में 2-3 बार मुंह में रखकर चूसें।